हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फैमिली फंडा सॉल्यूशन। मैं हूं नीलम सरोज और आज मैं आपको एक बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा बताने वाली हूं। जैसा कि दोस्तों सर्दियों में कफ़ के कारण गला जो है जाम हो जाता है, सीने में दर्द होने लगता है, खांसते खांसते गले में दर्द होने लगता है और एलर्जी से बहुत ज़्यादा छींके और बहुत ज़्यादा खांसी आती है। इसके लिए मैं आपको एक बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा बताने वाली हूँ जो कि आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए। फ्रेंड्स, वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और काढ़ा आपको कैसा लगा इसके लिए हमें कमेंट करके बताएं। फ्रेंड्स, जो काढ़ा मैं आज आपको बताने जा रही हूँ उसके लिए हमें चाहिए 1.5 कप पानी। ये हमने 1.5 कटोरी पानी लिया है, एक कटोरी और ये आधा कटोरी। उसके बाद मैंने लिया है 1 चुटकी हल्दी, 3 से 4 काली मिर्च। आप आवश्यकता अनुसार डाल सकते हैं। अगर आपको कम प्रॉब्लम है तो आप काली मिर्च कम डालें। ये है 1 चुटकी नमक, ये है 1 चुटकी दालचीनी पाउडर, ये है अदरक जो कि मैंने कद्दूकस किया है और ये है गुड़। ये सामग्री मैं 1 कप काढ़े के अनुसार डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये काढ़ा सर्दी जुकाम खांसी और यहाँ तक कि एलर्जी की खांसी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। अगर आप खांसते खांसते महीनों परेशान रहते हैं तो ये सभी सामग्री डालकर आप काढ़ा बनाएं, आपको 2 से 3 दिन में ही फ़ायदा मिलेगा। ऐसी खांसी जो कि आपको महीनों आती है लेकिन आप दवा लेते लेते परेशान हो जाते हैं, आपको कोई फ़ायदा नहीं होता, ये काढ़ा आपको सिर्फ 3 दिन में ठीक करेगा। तो आइए दोस्तों इसको बनाते हैं। फ्रेंड्स, हमने गैस जला दी है। अब इस पर मैं रखती हूँ छोटा सा पतीला। इस पतीले में मैं ये 1 कटोरी पानी डालती हूँ, ये 1 कटोरी पानी और थोड़ा सा पानी मैं इसमें और डालती हूँ। उसके बाद मैं इसमें सामग्री डालती हूँ। ये है 1 चुटकी हल्दी, ये है 1 चुटकी नमक, ये है दालचीनी पाउडर। दालचीनी पाउडर शरीर से कफ को बाहर करता है और नमक कफ को पतला करता है। कई बार गले में कफ जम जाता है तो नमक उसको ठीक करता है, पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। और हल्दी एंटीसेप्टिक और एंटीऑक्सीडेंट होती है। और ये है काली मिर्च। और हम इसमें डालेंगे अदरक और ये है गुड़। इसको हम भी काढ़े में डाल देंगे। अब हम काढ़े को पकने देते हैं। फ्रेंड्स, काली मिर्च जो है कीटाणुओं को नष्ट करती है, इसीलिए काली मिर्च डालना ज़रूरी होता है। तो हमने इसमें सारी सामग्री डाल दी है। अब हम इसको पकाएंगे और पकने के बाद जब ये काढ़ा आधा रह जाएगा तब हम इसको कप में निकाल लेंगे। इस काढ़े को गर्म ही पीना है और ये काढ़ा जितना आप गर्म पी सके उतना ही ज़्यादा गर्म पिएंगे तो ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो ये काढ़ा आपको सिर्फ 3 दिन में फ़ायदा देने वाला है। आप कफ सिरप लेते लेते थक जाते हैं, खांसी ठीक नहीं होती, लेकिन ये काढ़ा आपको सिर्फ 3 दिन में ठीक करेगा। अगर आप चाहें तो इसमें तुलसी की पत्तियां भी डाल सकते हैं। मुझे तुलसी का फ्लेवर नहीं पसंद है इसलिए मैं तुलसी की पत्ती नहीं डाल रही हूँ। तो आप चाहें तो तुलसी की पत्ती भी इसमें डाल सकते हैं। तो इंतज़ार करते हैं काढ़ा पकने का। जब काढ़ा पक जाएगा तो मैं आपको फिर से दिखाऊंगी। फ्रेंड्स, इस काढ़े को हमें तब तक पकाना है जब तक ये पककर आधा ना हो जाए। तो ये लगभग पकने ही वाला है और पकने के बाद मैं आपको इसे निकाल कर दिखाऊंगी। दोस्तों, ये काढ़ा बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। आप इसको बनाइएगा, इसको पीजिएगा और इसके बाद हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको इससे कितना फ़ायदा मिला। फ्रेंड्स, ये काढ़ा बन चुका है। अब हम इसको छान लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि 1.5 कटोरी हमने पानी डाला था। इस कटोरी से 1.5 कटोरी हमने पानी डाला था और ये काढ़ा छानने के बाद कितना होता है। तो हम इसको छानेंगे। ये देखिए, इस कटोरी से हमने 1.5 कटोरी पानी डाला था और ये आधा काढ़ा बचा है। तो इस तरह से आपको काढ़ा बनाना है, हिसाब से पानी डालना है और हिसाब से चीज़ें डालनी है। अगर आपको ज़्यादा मात्रा में चाहिए तो चीज़ों को आपको ज़्यादा मात्रा में डालना है। अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है तो आपको सारी सामग्री बढ़ाकर डालनी है और आपको लगभग 2 कप के हिसाब से काढ़ा बनाना है और लगभग 2 कप के हिसाब से पीना है ताकि आपको जल्दी बेनिफिट मिले। और आपको दिन में 2 से 3 बार काढ़ा पीना है अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो।
अगर आपको कम प्रॉब्लम है तो आप 1 बार 2 बार पी सकते हैं, कम से कम 2 बार ज़रूर पीजिए। खाना खाने के 1 घंटे बाद पीना है, सोने के पहले, ताकि आपको ज़्यादा फ़ायदा मिले। दोस्तों मैं उम्मीद उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। एक काढ़ा पीने के बाद आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, आपको वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।